ये देखिए अभी हम मूसाचक बांध पे हैं। जो मूसाचक बांध जो है गौर तक जाती है और पानी का हालत बहुत ही नाजुक होता चला जा रहा है। पानी काफी बढ़ता चला जा रहा है। एक भी घर नहीं दिखाई दे रहा, आप कैमरा में देख सकते हैं। मार के काम रे आप ही लेता हो रहा है सॉरी। ये देखिए बांध में कादो कादो है, प्लस पानी पानी भी बरस रहा है, हवा भी है बहुत ज्यादा। पता नहीं, हम लोग को भी डर लग रहा है कि हम लोग भी सही सलामत पहुंच पाएंगे कि नहीं पहुंच पाएंगे, कहीं बांध टूट ना जाए। मात्र 1.5 से 2 हाथ नीचे पानी है। बांध पे एक भी आदमी दिखाई नहीं दे रहा है। हम लोग अपनी जान को जोखिम में डालकर पानी का मुआयना करने आए कि सही न्यूज आप लोग तक पहुंचा दे। ये देखिए पानी आपको बांध के मात्र अभी 1 हाथ ऊपर रह चुका हुआ है। हम लोग की हिम्मत नहीं कर रही है कि हम लोग आगे बांध पर जाए, कहीं टूट ना जाए। पूरा सन्नाटा है। बांध पूरा सन्नाटा है, यहाँ पे एक भी आदमी दिखाई नहीं दे रहा है। सब अपने अपने घरों में, सब अपने अपने दफ्तरों में पहुंच चुके हुए हैं और बांध के नीचे का जो भी घर है, जो भी गांव है, सब खाली हो चुका हुआ है। ये आप देख सकते हैं कैमरा में, कहीं भी दूर दूर तक ना आदमी दिखाई दे रहा है और ना ही कोई घर द्वार दिखाई दे रहा है। सब कुछ डूब चुका हुआ है। ये अभी बड़गिनिया और गौर से जो मूसाचक जाती है बांध, वो अभी बांध के किनारे पे है और देखिए कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है। लोग अभी एक तरफ भरने में, ये देखिए यहाँ से पानी जा रहा है बांध के नीचे हुए और पानी यहीं तक है। मात्र 1 हाथ, पहले तो 2 हाथ था, लेकिन अभी भी पानी बढ़ रहा है। अभी 1 हाथ बचा हुआ है बांध पे चढ़ने के लिए। पानी बहुत ही नाजुक हालत है। आप लोग से गुजारिश है कि आप अपने अपने सामान को, अपने अपने बच्चों को हिफाजत से जगह पहुंचा दें। बांध किसी वक्त भी टूटने की संभावना है। फ्रेंड्स ऑफ बरगिनिया के